आप दुखी हैं, लेकिन वजह लोग नहीं हैं, वजह है उम्मीदें। श्री कृष्ण कहते हैं, जहां अपेक्षा है वहीं पीड़ा जन्म लेती है। आप जितनी ज्यादा उम्मीद करते हैं उतना ही ज्यादा टूटते हैं, क्योंकि हमारा जीवन वैसे नहीं चलता जैसा हम सोचते हैं, और यही टकराव दुख बन जाता है। श्री कृष्ण हमें यही सिखाते हैं कि जीवन को स्वीकार करो, पर अपेक्षा मत रखो। जब उम्मीद कम होती है, मन हल्का होता है, और हल्का मन ही शांत होता है। उम्मीद छोड़ना कमजोरी नहीं, बुद्धिमत्ता है। कम उम्मीदें रखो और जीवन को जैसा है वैसा जियो।